Vanakkam and welcome to spicearoma.in, where food is love and religion. Winters are not only about मकई दी रोटी सरसों दा साग, but it is also about cold and cough, जो कि बदलते मौसम के साथ बहुत हॉरिबल हो सकता है। तो चलिए इस बार बनाते हैं तमिलनाडु की एक परफेक्ट होम रेमेडी, जो कि आपके लिए बहुत हेल्दी है, बहुत डिलिशियस है और बहुत ही फायदेमंद है, पेपर रसम। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को। हमारी इंग्रेडिएंट्स लिस्ट जानने के लिए हमारे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मैंने एक पतीले को रखा है मीडियम फ्लेम पर और इसमें डाल रही हूँ तिल का तेल। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी घी। घी को मेल्ट होने देंगे हम मीडियम फ्लेम पर। तिल और घी इसीलिए डाला जाता है क्योंकि इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ सरसों के दाने। फिर इन सरसों के दानों को हम चटकने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे हींग, कड़ी पत्ते, फिर मैंने एक मिक्सचर तैयार किया था ग्राउंड स्पाइसेस का, यानी इन स्पाइस को मैंने पीस लिया था। तो ये स्पाइसेस हैं जीरा, काली मिर्च, सूखी लाल मिर्च और लहसुन। तो इन सारी चीज़ों को मैंने ड्राई ही पीस लिया था मिक्सर ग्राइंडर के अंदर। और अब इन पिसे हुए मसालों को मैं डाल रही हूँ अपने तेल के अंदर। अब हम अपने फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस मसालों को करीब 1 से 2 मिनट के लिए सेक लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़े से चॉप्ड धनिया की पत्तियां। फिर मैं इसमें डाल रही हूं इमली का एक्सट्रैक्ट किया हुआ पानी। फिर हम इसमें 2 कप प्लेन यानी सादा पानी डालेंगे। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम अभी भी फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। फिर मैं इसमें डाल रही हूं चॉप्ड टमाटर, थोड़े से और धनिया की पत्तियां। इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर और नमक, जो कि आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर तब तक बॉईल करेंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से बॉईल नहीं हो जाते, यानी सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो करीब 10 से 15 मिनट तक हम इसे मीडियम टू लो हीट पर इसी तरह बॉईल करेंगे। तो अब मैंने गैस को ऑफ कर दिया है क्योंकि हमारे टमाटर अच्छे से पक चुके हैं और एक क्वांटिटी में भी थोड़ा सा कम हो चुका है। तो हमारा पेपर रसम बिल्कुल रेडी है। इसे आप एंजॉय कीजिए एज अ सूप, या आप इसे एंजॉय कीजिए गर्मा गर्म चावल के साथ। जैसे भी एंजॉय कीजिए, ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। जब भी आप इसे ट्राई करें, इसका फीडबैक हमें ज़रूर दें हमारे कमेंट सेक्शन में। और हमारी अगली रेसिपी तक खाइए, खिलाइए, खुशियाँ बांटिए।